दोस्तों क्या होगा अगर ट्रैक्टर ट्यूब के ऊपर से रोड रोलर गुजर जाए तो क्या ट्रैक्टर ट्यूब बच पाएगा या नहीं। ये काम किया है हमारे मिस्टर इंडियन हैकर की टीम ने, मिस्टर दलराज भाई ने। तो दोस्तों रोड पूरी अच्छी तरह तैयार हो गया है और वो ऊपर से निकालने के लिए एकदम तैयार है। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे दलराज भाई क्या कहते हैं, वीडियो को लाइक करना, और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है उनको दिल से सलाम, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।